हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल न्यू क्यूब। आपको पहले नॉर्मल क्यूब में व्हाइट को नीचे येलो होता है, ऑरेंज के पीछे रेड होता है, ग्रीन के पीछे ब्लू होता है। ऐसा क्यूब देखा होगा। बस मैंने कहीं भी मैंने ऑर्डर नहीं किया। मैंने अब ये वाला क्यूब मैंने खुद से अपने कलर से पैटर्न से मैंने देखो, व्हाइट के नीचे येलो होता है, मैंने व्हाइट के नीचे ग्रीन कर लिया है, ऑरेंज के पीछे ब्लू हो गया है, रेड के पीछे येलो हो गया है। तो मैंने सब कलर उठा पुटल कर लिया। मैंने पहले नॉर्मल क्यूब से शुरुआत करेंगे। इसको पहले स्क्रैम्बल करते हैं। हो गया गाइस, मैंने स्क्रैम्बल कर लिया है। चलो पहले देख लेता हूं मैं। चलो शुरू करते हैं। गाइस बस लास्ट लेयर हो गया है। 29.6 सेकेंड गाइस। चलो इसको रख देते हैं, इसको यहीं पर वापस रख देते हैं। मेरे को इसका डर है, इसका कितना टाइम होगा। अरे यार इसका कितना टाइम होगा, मेरे को डर है। इसका सब पैटर्न उठा पुटल हो गया है। तो स्कैमर करते हैं। मैंने कई में मैंने ऑर्डर नहीं किया, मैंने खुद से अपने हाथ से बनाया है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते। सॉरी गाइस। हो गया स्क्रैम्बल, इसको हटाते हैं। तो पहले देख लेता हूं। अरे शुरू कर। अरे ये अट्टा का नॉन मैग्नेटिक गाइस है। बस सेकेंड लेयर होने वाला है गाइस। बोले ये क्या किया। बोले अरे यार ओले 40 सेकेंड का। अरे यार पैटर्न गया पूरा। चलो तो पैटर्न ही गलत है, इसे मैं क्या कर सकता हूँ। चलो इस बात के वीडियो एंड करते हैं। प्लीज सब्सक्राइब करना, शेयर करना। मेरा जितने सब्सक्राइबर, मेरे को 10 सब्सक्राइबर चाहिए। इस वीडियो मेरे को 50 सब्सक्राइब 50 व्यूज चाहिए। बाय गाइस।